और मैं स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल हाइपर जी पर। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बेल दबाने पे मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट कर देना फ्रेंड्स। तो जैसे मैंने भी काफ़ी सारी वीडियो देखी यूट्यूब पे, ट्रीपॉड कौन सा अच्छा है, चीपेस्ट कौन सा है, कैसा बढ़िया है। तो फ्रेंड्स आगे थोड़ी देर में आपको वीडियो भी दिख जाएगी कौन सा ट्रीपॉड मंगाया है ट्राईपॉड का। ये मेरे को पड़ा फ्लिपकार्ट से 365 रुपये का फ्रेंड, विद डिलीवरी चार्ज। तो इसका जो क्यूट सा है, बिल्कुल अच्छा मस्त है। आगे लेवल भी लगा हुआ है कि आप कितने लेवल पे कैसे रख के वीडियो बना सकते हो। देन उसके बाद इसका फीचर्स भी अच्छा है, हल्का फुल्का होता है फ्रेंड, से ज़्यादा भारी नहीं होता है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि एक आपको रबड़ जैसा मिलेगा आपको फ़ोन लगाने के लिए, और एक हैंडल मिलेगा, 2-3 हैंडल। काफ़ी कसना पड़ता है, खोलना पड़ता है इस पर, और ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। बात करूँ इसकी स्टाइल तो बहुत अच्छा है फ्रेंड। आपने बाकी यूट्यूब पे देखा ही होगा कि चीपेस्ट ऐसा कुछ नहीं होता है। कोई सा भी आप ट्रीपॉड मंगाओगे एक ही सा होता है फ्रेंड, ज़्यादा कोई डिफरेंट नहीं होता है। बाकी 4.5 फीट तक का बढ़िया रहता है कि आपके आंखों में लगनी चाहिए सीधी आपकी, ऐसा होता है। और बाकी हेलो बाय, मिलते हैं अगले वीडियो पे।